वालेकुम। हाँ जी गाइस, क्या हाल है सब लोगों का? ठीक है, तो वेलकम टू अनदर ब्लॉग। हाँ जी गाइस, तो आज गेयर बक्से के बाइक के काम लेके आए हूँ। ठीक है, अपने घर में आप लोग बाइक का गेयर बक्सा खोल के क्लच प्लेटें कैसे चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो जिसने वन व्हीलिंग करनी है तो उसके लिए एक अलहदा से मैं ब्लॉग बनाऊंगा, क्योंकि उसके लिए हैवी गेयर बक्सा हमें चाहिए होता है, जिसमें आप चिंची का गेयर बक्सा भी डाल सकते हैं और उसके अलावा और भी हैं जो आप लोग डाल सकते हैं अल्ट्रेशन करके। उसके साथ ये हो जाती है बाइक की पेक बहुत ज़्यादा हो जाती है और आप लोग उस पर आराम से तीसरे गेयर में भी बाइक पे वन व्हीलिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो व्लॉग है ये सिंपल क्लच प्लेट पे है जो नॉर्मल बाइक की एक आती हैं। ठीक है, तो उसमें कितनी क्लच प्लेटें पड़ती हैं, कितनी प्रेशर प्लेटें पड़ती हैं इसमें। ठीक है, और उसके बक्से का क्या हिसाब होता है, इसको कहाँ पे एडजस्टमेंट करना है, कैसे करना है, यह हिसाब मैं आपको इस व्लॉग में बताऊंगा। बस आप लोगों ने मेरे व्लॉग को स्किप नहीं करना है, लास्ट तक देखना है और अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ताकि आने वाली जो भी न्यू वीडियो हो तो वो आप लोगों तक पहुँच सके। ठीक है जी, तो व्लॉग स्टार्ट करते हैं।